घने पेड़ों की छाया से सूरज की रोशनी छनकर जंगल के फर्श को जगमगाती रोशनी से रंग देती है। हवा अदृश्य पक्षियों की खुशमिजाज धुनों से कंपन करती है। उनके गीत पेड़ों के माध्यम से बुने जाते हैं। प्राकृतिक ध्वनियों की एक सिम्फनी जंगली फूलों की मधुर सुगंध के साथ सामंजस्य बिठाती है। जंगल सांस लेता है, बाहरी दुनिया से अछूता एक शांत आश्रय। एक धूप से सराबोर साफ जगह में जंगल अपनी सांस रोक लेता है, क्योंकि एक शेर और एक बाघ आमने सामने हैं। उनकी आंखें आदिम क्रोध से चमक रही हैं। उनकी धारीदार और भूरी खाल के नीचे मांसपेशियां तन जाती हैं। हवा आसन्न हिंसा से भर जाती है। टाइगर शेर की तीव्रता को दर्शाता है। इसका शक्तिशाली फ्रेम दबे हुए गुस्से से कंपन करता है। एक बहरा करने वाला दहाड़ जंगल की शांति को भंग कर देता है, जो दांत और पंजे के आने वाले तूफान का प्रस्तावना है। टाइगर भी उसी तरह प्रतिक्रिया करता है। घने पत्तों के बीच उसकी अपनी जोरदार दहाड़ गूंजती है। जंगल कांपता है, क्योंकि प्राचीन प्रतिद्वंद्विता भड़क उठती है। इन शीर्ष शिकारियों का भाग्य दांव पर लगा है। जंगल एक शेर और एक बाघ की भयानक दहाड़ से जागता है। आदिम ध्वनियां शांति को चीरती हैं। एक बाघ चुनौती का प्रतिध्वनि करता है। उसकी दहाड़ एक गर्जनात्मक उत्तर है, जो घने पत्तों के माध्यम से कंपन भेजता है। छोटे जानवरों के बिखरने से दहशत फैल जाती है। उनकी हताश उड़ान जारी शक्ति का प्रमाण है। जंगल कांपता है। हर सरसराहट और फुसफुसाहट सर्वोच्च शिकारियों से भागते जीवन का संकेत है। जंगल में गहराई में एक शेर और एक बाघ की आंखें मिलती हैं। उनकी तीव्र निगाहें एक हिंसक संघर्ष का पूर्वाभास देती हैं। बाघ घात लगाने के लिए नीचे झुकता है। उसका शक्तिशाली शरीर शिकार के इरादे से लिपटा हुआ है। जंगल फट जाता है, क्योंकि दो महान बिल्लियां दांत, पंजों और कच्ची ताकत के बवंडर में टकराती हैं। पेड़ टूटते हैं और धूल उड़ती है, क्योंकि भयंकर लड़ाई अपने चरम पर पहुंचती है। हवा आदिम क्रोध की गंध से भरी होती है। जंगल अदृश्य खतरे से धड़कता है। शेरों और बाघों की दहाड़ें शांति को भेदती हैं, जो आक्रामक गुर्राहट में बदल जाती हैं। हवा एक क्रूर लड़ाई की कच्ची ताकत से कंपन करती है। पंजों, काटने और टकराते शरीरों की आवाजें घने पत्तों के बीच गूंजती हैं। अदृश्य संघर्ष तेज होने पर जंगल की छत हिंसक रूप से झूलती है। शाखा का हर टूटना और पत्तियों की सरसराहट आसन्न तबाही की भावना को बढ़ाती है। पृथ्वी लड़ते हुए जानवरों के भार के नीचे कांपती है, क्योंकि जंगल की शांति आदिम क्रोध के हमले के तहत बिखर जाती है। विनाश की सिम्फनी अपने चरम पर पहुंचती है। गुर्राहट, दहाड़ और धक्कों का एक कोलाहल जो जंगल के दिल में गूंजता है। जंगल अपनी सांस रोक लेता है। इस जंगली संघर्ष के अपरिहार्य परिणाम के लिए तैयार हो रहा है, क्योंकि लड़ाई की गूंज एक अशुभ चुप्पी में फीकी पड़ जाती है। जंगल में गहराई में एक बूढ़ा हाथी घने पत्तों से निकलता है। वह जानबूझकर शांति से चलता है। उसकी उपस्थिति सम्मान का आदेश देती है। एक शेर और एक बाघ दिखाई देते हैं। उनकी निगाहें आते हुए विशालकाय पर टिकी हैं। बूढ़ा हाथी शेर और बाघ के पास जाता है। उसका भाव अपरिवर्तित, गंभीर। हाथी रुकता है, उसकी निगाह स्थिर। हवा में एक मौन चुनौती। जंगल अपनी सांस रोककर इस मौन गतिरोध में अगले कदम का इंतजार कर रहा है। जंगल के दिल में एक बुद्धिमान बूढ़ा हाथी एक मूक रक्षक के रूप में खड़ा है। उसकी प्राचीन उपस्थिति उबलते तनाव के विपरीत है। दो युवा हाथी आमने सामने हैं। उनके विशाल रूप कच्ची शक्ति और मुश्किल से छिपे हुए गुस्से को दर्शाते हैं। अनकहे चुनौती से हवा में दरारें पड़ जाती हैं। जंगल संघर्ष की प्रत्याशा में अपनी सांस रोक लेता है। एक ऐसी आवाज के साथ जो युगों का भार वहन करती है, बूढ़ा हाथी बोलता है, तुम दोनों जंगल के राजा हो। घने पत्तों के बीच उनके शब्द गूंजते हैं। उमड़ते तूफान के बीच एकता की गुहार। यदि तुम आपस में लड़ोगे तो सभी जानवर डर जाएंगे। छोटे हाथी रुकते हैं। उनकी गर्म निगाहें एक पल के लिए चिंतन के साथ झिलमिलाती हैं, क्योंकि वे बूढ़े हाथी की बुद्धिमत्ता पर विचार करते हैं। जंगल में गहराई में शेर और बाघ एक भयंकर लड़ाई में शामिल होते हैं। उनकी दहाड़ पेड़ों से गूंजती है। अचानक बुद्धिमान बूढ़ा हाथी प्रकट होता है, जिसकी विशाल उपस्थिति ध्यान आकर्षित करती है।
हाथी के बोलने पर जंगल शांत हो जाता है। उसकी आवाज प्राचीन ज्ञान से भरी होती है। शेर और बाघ ने लड़ना बंद कर दिया। उनकी निगाहें अब सम्मानित हाथी पर टिकी हैं। शेर और बाघ के बीच चिंतन का एक क्षण गुजरता है। उनकी दुश्मनी क्षण भर के लिए भूल जाती है। जंगल का भाग्य दांव पर है, क्योंकि शेर और बाघ अपने अगले कदम पर विचार कर रहे हैं। एक स्पष्ट अस्पष्टता के स्थान में दो आकृतियां एक दूसरे का सामना करती हैं। हवा अनकहे तनाव से भरी हुई है। वातावरण बदलने लगता है। उनके बीच की गतिशीलता में एक सूक्ष्म लेकिन स्पष्ट परिवर्तन। शेर चुप्पी तोड़ता है। उसकी आवाज में सहमति का संकेत। तुम सही कह रहे हो, हमें आपस में नहीं लड़ना चाहिए। शेर के शब्द हवा में लटके हुए हैं, जो उनके रिश्ते में एक संभावित मोड़ का संकेत देते हैं। सूर्य का प्रकाश घने जंगल के आवरण को भेदता है, जो साफ जगह पर एक अलौकिक चमक डालता है। जंगल के जीव जंतु इकट्ठा होते हैं। चौकस पेड़ों के नीचे एक मौन सभा। बाघ's कमांडिंग वॉइस ब्रेक्स द स्टिलनेस। हाँ, हमें जंगल के जानवरों की रक्षा करनी चाहिए। जानवरों के बीच एकता की गहरी भावना बस जाती है। हर कोई ध्यान से सुन रहा है। जंगल अपनी सांस रोक लेता है, मानो प्रकृति ही बाघ के शब्दों के महत्व को स्वीकार करती है। जंगल के हृदय में शेर और बाघ एक दूसरे का सामना करते हैं। उनकी आंखों में एक मौन चुनौती। निर्णय का एक क्षण भारी है, क्योंकि वे अपने पंजे फैलाते हैं। सुलह का इशारा। पंजों का मिलना। नम हवा में एक समझौता हुआ। जंगल ने अपनी सांस रोक ली। वे पंजे हिलाते हैं। सरसराहट वाली पत्तियों के बीच एक मूक वादा किया गया। उन्होंने एक समझौता किया है कि वे जंगल में शांति और सद्भाव बनाए रखेंगे। जंगल देखता है। नव प्राप्त सद्भाव का एक मौन संरक्षक। अज्ञात की शांत विस्तार में एक बूढ़ा हाथी कोमल गर्मी बिखेरता है। उसकी मुस्कान कहानियों के जीवन काल को दर्शाती है। केवल उम्र ही प्रदान कर सकती है। उस बुद्धिमत्ता के साथ बूढ़े हाथी की आंखें अनुमोदन से चमकती हैं। एक गहन संतोष का क्षण हवा में भर जाता है, क्योंकि बुद्धिमान बुजुर्ग बोलने की तैयारी करते हैं। बूढ़े हाथी की आवाज कोमल और गुंजायमान, युगों के ज्ञान के साथ गूंजती है, क्योंकि वह घोषणा करता है। यह देखकर मुझे बहुत खुशी हुई कि आप दोनों एक समझौते पर पहुंच गए हैं। उनकी घोषणा हवा में लटकती है, जो कोमल अधिकार के साथ सहमति के एक पल को सील कर देती है। जंगल के हृदय में एक शेर और एक बाघ उभरते हैं। उनके शक्तिशाली रूप घने पत्तों को चीरते हुए। उनकी हरकतें आश्चर्यजनक सुंदरता का प्रतीक हैं, जो जंगल के बीच शक्ति और संतुलन का एक मौन नृत्य है। इस हरे भरे क्षेत्र के संरक्षक, वे भीतर के सभी जीवों के मूक रक्षक हैं। वे एक उद्देश्य के साथ आगे बढ़ते हैं। उनकी आंखें हमेशा चौकस रहती हैं, अपने क्षेत्र की सुरक्षा और सद्भाव सुनिश्चित करती हैं। शांति के रक्षक, उनकी उपस्थिति ही सम्मान की मांग करती है, जो किसी भी व्यक्ति को नाजुक संतुलन को बिगाड़ने से रोकती है। उनकी शानदार आकृतियां घने जंगल में फीकी पड़ जाती हैं, जो प्रकृति की स्थायी शक्ति और शांति के प्रतीक हैं। धूप मुश्किल से जंगल के फर्श को छूती है। जंगल धड़कता है। अदृश्य जीवन का एक सिम्फनी। हवा अदृश्य जीवों की पुकारों से कंपन करती है। जंगल में पक्षियों की चहचहाट और जानवरों की आवाजें गूंजती हैं। प्राकृतिक ध्वनियों की एक सिम्फनी हवा में भर जाती है। जंगल जीवन से जागता है, क्योंकि जानवर इकट्ठा होते हैं। उनके चेहरे खुशी से चमकते हैं। शेर और बाघ एक दूसरे के बगल में खड़े हैं, जीवंत जंगल में एकता के प्रतीक। पेड़ों से खुशी की आवाजों का एक कोरस गूंजता है, सामंजस्य का जश्न मनाता है। जंगल पर शांति छा जाती है, जो पत्तियों की कोमल सरसराहट में महसूस होती है। ऊपर एक शेर और एक बाघ एक साथ खड़े हैं। उनके शक्तिशाली रूप क्षितिज के खिलाफ सिलहूट हैं। उसके बगल में बाघ नीचे की ओर फैलाव को देखता है, उसकी मुद्रा में एक शाही स्थिरता। जंगल उनके सामने फैला हुआ है, जो जीवन और रहस्य का एक जीवंत टेपेस्ट्री है। साथ में वे अपने क्षेत्र का सर्वेक्षण करते हैं। उनके बीच एक मौन समझदारी होती है। एक हल्की हवा पत्तों को सरसराहट करती है, जो अपने साथ शांति और सद्भाव का वादा करती है।